सो हेलो दोस्तों अगर आप भी अपने मैक में प्रोग्रामिंग कोडिंग यूज़ कर रहे हो और इन केस कभी भी आपके लैपटॉप में सडनली जो फैन है वो नॉइस करने लग जाता है, आवाज़ करने लग जाता है, तो दोस्तों आज के मैं इस वीडियो में ये बताने वाला हूँ कि आपका जो मैक है उसका नॉइस यानी कि साउंड है उसको आप कैसे बंद कर सकते हो, कैसे आप एप्लीकेशन के माध्यम से अपना फैन को कंट्रोल कर सकते हो। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि जब भी हम इसमें प्रोग्रामिंग कोडिंग या कुछ भी हार्ड वर्क या गेमिंग काम करते हैं लैपटॉप में, तो वो जो फैन है हमारा वो नॉइस करने लग जाता है। तो हम इसको कर सकते हैं ऑफ मैनुअली सॉफ्टवेयर के माध्यम से। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आप इस चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में जो बेल आइकन उसको प्रेस कर दो, ताकि हमारे इस तरह के वीडियोस आगे आने वाले हैं जो आप बिल्कुल भी मिस ना करो। तो चलो वीडियोस कर लेते हैं स्टार्ट। तो यहाँ पे हम अपने डेस्कटॉप पे आ गए हैं दोस्तों, मैक के डेस्कटॉप पे। सबसे पहले आपने क्या करना है, गूगल क्रोम को करना है ओपन। ठीक है, गूगल क्रोम जैसे आप ओपन करोगे तो यहाँ पे टैब पे आपने लिखना है मैक फैन कंट्रोल। मैक फैन कंट्रोल जैसे आप टाइप करेंगे तो सबसे पहले ये लिखा हुआ आ जाएगा मैक फैन कंट्रोल फैन एंड एप्पल कंप्यूटर्स वगैरह। ओके, सो नेक्स्ट आपने यहाँ पे क्या करना है, फ्री जो डाउनलोड ये लिखा हुआ है इस पे करना है क्लिक। ठीक है, ये कह रहा है कि कंट्रोल फैंस ऑन एप्पल कंप्यूटर्स, यानी क्या करता है, रियल टाइम मॉनिटरिंग ऑफ फैन स्पीड्स एंड टेम्परेचर। ओके, सॉल्व नॉइज प्रॉब्लम सच एज दोज कॉज्ड by iMac hard drive replacement, solve overheating problems like those found on MacBook Pro. So okay, because I'm using MacBook Pro, so मुझे भी ये डाउनलोड करना है और मुझे भी मतलब यह है कि जब कभी मैक ओवर हीट हो जाता है, मैं थोड़ा सा क्या मैक की जो ये इसका फ़ैन का जो स्पीड थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ। तो यहाँ पे हम करते हैं फ्री डाउनलोड पे क्लिक। ये बिल्कुल फ्री है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। यहाँ पे आप कोई भी चार्जेस नहीं देने हैं। यहाँ पे ये डेस्कटॉप पीसी के लिए भी अवेलेबल है और ये मैक पीसी के लिए भी अवेलेबल है। डेस्कटॉप पीसी के में आप यूज़ कर सकते हो, यानी कि लैपटॉप या डेस्कटॉप ऑल इन वन वगैरह में आप यूज़ कर सकते हो, और ये एप्पल के लिए यहाँ पे है। तो हम इस पर क्लिक करके इसको करते हैं डाउनलोड, फिर उसके बाद इंस्टॉल करके चेक कर लेते हैं कि ये कैसे वर्क करता है। यदि आपके डेस्कटॉप ये मैक में भी अगर फैन ओवर नॉइस कर रहा है, ज़्यादा आवाज़ कर रही है, तो आप यहाँ से उसको कंट्रोल कर सकते हो। सॉफ्टवेयर के माध्यम से आप इसको कर सकते हो मॉनिटर। तो जैसे हमने इस पर क्लिक करा, इसको करा हमने ओपन करने के बाद ये यहाँ पे सबसे पहले एक्सट्रैक्ट हो रहा है, यानी कि एक्सपेंडिंग हो रहा है। डबल क्लिक करने के बाद हम इसको करेंगे ओपन पे क्लिक। ओपन पे क्लिक करने के बाद ये कह रहे हैं कि मूव टू एप्लीकेशन फोल्डर। ठीक है, एप्लीकेशन में ही हमको इसको इंस्टॉल करना है। इसको कर देते हैं हम ओके। हाँ ओके, तो नेक्स्ट ये हमसे मांग रहे हैं पासवर्ड। तो हम इसमें जो हमारा मैक का लॉगिन पासवर्ड है उसको करते हैं इंटर, और देन फिर देख लेते हैं नेक्स्ट प्रोसेस क्या करते हैं। यहाँ पे अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये जो इंस्टॉल होके और ओपन भी हो गया है। यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे बता रहा है ये करंट एग्जॉस्ट। यहाँ पे दिखा रहा है कि जो ये CPU है कितना वैल्यू यहाँ पे डिग्री सेंटीग्रेड पे यहाँ पे दिखा रहा है। इस तरह से ये लाइव दिखा रहा है। टेम्परेचर सेंसर्स ऑटोमेटिक, यहाँ पे फुल ब्लास्ट नहीं करना है आपने, ऑटोमेटिक पे ही क्लिक करना है। फुल ब्लास्ट मतलब कि यहाँ पे ये फिर फैन ओवर और चलेगा। तो आप जैसे आपका फैन ओवर जो फैन आपका चल रहा था, बहुत ज़्यादा नॉइस कर रहा था, उस टाइम पे यहाँ पे होता है फुल ब्लास्ट पे। तो आपने करना ऑटोमेटिक पे। उसके बाद यहाँ पे आने वापस आपने इसको आप कस्टम से इसको जो यहाँ पे RPM इसका बढ़ा भी सकते हो, घटा भी सकते हो, और यहाँ पे आपने कर दिया ओके। तो यहाँ पे ऑटो पे क्लिक करना है आपने, तो ये ऑटोमेटिक चलेगा। यहाँ पे
इस तरह से ये आप यहाँ पे अपना, जैसे ये आपका फ़ैन अगर ज़्यादा तेज़ चल रहा है तो ये 200 को आप कम कर सकते हो, सॉरी 2000 को, ये 2000 को आप यहाँ पे 1000 करिए तो फ़ैन की स्पीड थोड़ा और कम हो जाएगी और जो नॉइज़ कर रहा था आपका फ़ैन वो कम करेगा। तो इस तरह से ये ऑटोमेटिक चलता है और ये बता रहा है कि CPU का जो टेम्परेचर है इतना है और ये नॉर्मल है, कुछ ज़्यादा नहीं है। तो इस तरह से आप अपने मैक के फ़ैन को कंट्रोल कर सकते हैं यहाँ पे मैकबुक प्रो में या किसी में भी, और डेस्कटॉप में भी, लैपटॉप में भी। तो चलो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो जो आपको अच्छा लगा दोस्तों, तो लाइक कर दीजिए वीडियोस को। चैनल में पहली बार आया, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर दबाइएगा, क्योंकि ताकि आप नेक्स्ट टाइम हमारे इस तरह के वीडियोज़ को बिल्कुल भी मिस ना करें। तो चलो दोस्तों, आपसे मिलता हूँ अगले वीडियोज़ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।